ये है इश्कबाज पंछी वेस्टर्न पैरोटिया, जो अपनी वाली को पटाने के लिए बहुत पापड़ बेलता है, क्योंकि इनके यहाँ फीमेल 20-25 को रिजेक्ट करने के बाद ही अपने लिए पार्टनर चुनती है। इसीलिए ये पहले आसपास की जगह की सफाई करता है ताकि फीमेल गंदगी देखकर रिजेक्ट ना कर दे, और फिर आवाज लगाकर फीमेल को बुलाता है और उसके आने पर सिर झुकाकर सलाम करते हुए डांस करना शुरू कर देता है, जिसे ऊपर बैठी मोहतरमा बहुत ही ध्यान से देखती है और मेल की अपीयरेंस, परफॉर्मेंस, लुक्स, डांस स्किल, वोकल मिमिक्री, साफ सफाई, फलाना ढिमकाना के बेसिस पर उसे हाँ करती है, और हाँ करते ही इनकी असल इश्कबाजी शुरू हो जाती है।